बस इस मुर्गे की गर्दन टेढ़ी क्यों है? इस मुर्गे की ये मर्जी का गर्दन क्यों टेढ़ी है? बाबा बेटा की शुरू से ऐसी है। शुरू से ऐसे था? अच्छा वो वाला बालों बगैर वाला है ना? माशाल्लाह बड़ा हो गया। पापा मैं भी एक करूं हाथों से। छोड़ दो वो देखड़ी के पास चला गया। इधर आ जा। सरप्राइज ना पड़ रही मुझे। ये बहुत अच्छी है। ईगल आ गई है। चलो असील वीडियो में आगे बताओ इसकी एज क्या है? एक साल। इसके बारे में बताओ ये मुर्गे के बारे में। मम्मा पापा ये मैं क्या छू? ऐसे इधर सामने ले। अस्सलाम वालेकुम। ये मुर्गा देखिए। 1 साल है इस मुर्गे की और इसकी भी 1 साल है। क्या क्या 1 साल? 1 साल एज है? पूरी बात बताओ। एज है। इसकी एज 1 साल। इसकी भी। इसका कौन है बाबा? और ये जो छोटा नजर आ रहा है इसकी 1 साल। इसकी भी 1 साल एज है। ये देखो माशाल्लाह माशाल्लाह इसका पिंजरा भी है। और ये मेरा छोटा भैया ये भी मुर्गे शौक से देखता है। अच्छे लगते हैं? लगते हैं अच्छे? हम इसे क्या डाल रहे हैं अभी? पालक। हम इसे पालक डाल रहे हैं अभी। माशाल्लाह खा रहे हैं अभी भी। अभी हम इसे पानी भी देंगे। उस कैमरे को देखे इसको सलाम कर दो। ऐसे नहीं मुंह से अस्सलाम वालेकुम बोलो। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा आप बताइए कितने साल का है? 1 साल 2 साल का 1 साल का 8 साल का 1 साल का है। मेरे पापा यार नहीं माशाल्लाह ये मेरा छोटा भाई ये डरता भी है। देखे जरा डरता भी है कि ये देखे ना कह रहा था अभी कि मेरे पास आ गया ये मुझे काटेगा। जब मैं पहले नीचे था। चलो देखिए इसकी आंखें देखिए इसकी टांगे देखिए। पूरी बात ऐसे नहीं करते। ये देखना ये है ना इधर देखे ये अभी खाएगा इसे है खा रहा है देखे खा ली उसने। ये दूसरा अब खाएगा ये देखना। उसने नहीं खाना। ये देखिए इसने खाया अभी और ये इसको